shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, cause my message is... हे गाइस, वेलकम बैक टू दी चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। मैं हूं आपका दोस्त प्रेम और आप देख रहे हैं राइड विद प्रेम। तो आज काफ़ी दिनों के बाद ये वीडियो शूट हो रहा है। आज निकला था एक छोटी सी राइड पे। मौसम थोड़ा अच्छा हो रखा है। अभी बीकानेर में काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ रही थी, तो उस वजह से कोई भी व्लॉग नहीं बना पाया, उसके लिए दिल से सॉरी। और अपनी बाइक में फाइनली लग चुका है एग्जॉस्ट, जो है योशीमुरा का R11। एग्जॉस्ट तो मैंने काफ़ी पहले ले लिया था, बट इसका जो लिंक पाइप है, जो बाइक के मेन पाइप से एग्जॉस्ट को कनेक्ट करता है, उसके बीच में एक लिंक पाइप लगता है, वो मुझे नहीं मिल रहा था। वो मैंने दिल्ली से लिया था, बट उन्होंने मुझे निंजा 300 का लिंक पाइप दे दिया। उसका साइज़ थोड़ा छोटा रहता है, तो उससे एयर लीकेज की प्रॉब्लम आ रही थी, तो उस वजह से मैंने वो हटा दिया। तो इतने टाइम से मैं स्टॉक एग्जॉस्ट पर ही था। तो उसके बाद अब ये लिंक पाइप मैंने लिया है। एक भैया है मुंबई के, जिनका इंस्टाग्राम पे पेज है, मैं वो ऐड कर दूंगा वीडियो में। तो उनसे मैंने ये लिंक पाइप लिया। इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, और इसको लगाने के बाद एग्जॉस्ट काफ़ी अच्छा साउंड कर रहा है। तो अभी बाइक पे लगा है डीबी किलर एग्जॉस्ट में, ये देखिए। तो आपको डीबी किलर के साथ में एक बार बाइक का साउंड सुनाता हूँ, फिर डीबी किलर को हटाते हैं और फिर आपको बाइक का साउंड चेक करवाता हूँ। तो ये बाइक का साउंड है विद डीबी किलर। तो आई होप आपको साउंड अच्छे से आ रहा होगा। ये डीबी किलर के साथ में बाइक का साउंड है। अभी मैं डीबी किलर हटाता हूँ और फिर आपको बाइक का साउंड सुनाता हूँ। ये है लोकेशन जहाँ मैं अभी वीडियो शूट करने के लिए आया हूँ। ये थोड़ा खाली रोड रहता है, और तो यहाँ कोई दिक्कत भी नहीं है, कोई परेशान करने वाला नहीं है। नहीं, ट्रैफिक की आवाज़ उससे बहुत इरिटेटिंग सा हो जाता है, तो वो इस भी अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हो पाती है। तो ये जगह काफ़ी अच्छी है। मैं अपने मोस्टली वीडियो यहीं से स्टार्ट करता हूँ या यहीं आके शूट करता हूँ। लास्ट वीडियो जो एनडी फिल्टर का था, जो आपने अगर नहीं देखा है तो ऊपर जाके आई बटन में चेक कीजिए, मैं उसको भी अटैच कर दूंगा। वो भी मैंने यहीं से शूट किया था। तो अब एक बार चेक करते हैं। अगर ये ठंडा हो गया तो इसको निकालते हैं और आपको साउंड चेक करवाता हूँ। अभी ये थोड़ा गर्म है। तो ये चेक करो, ये है डीबी किलर बाइक का, जिसको मैंने हटा दिया है। और अब आपको बाइक का जो साउंड है वो चेक करवाता हूँ। ये थोड़ा गर्म है, फिर इसको बैग में डालते हैं, फिर यहाँ से निकलते हैं, और फिर अब आपको जो साउंड बाइक का सुनाई देगा वो एग्जॉस्ट के साथ में विदाउट डीबी किलर ही सुनाई देगा। तो अब फाइनली डीबी किलर हट चुका है बाइक का। तो आपको बाइक की साउंड चेक करवाता हूँ। तो एक सेकंड, बाइक को करता हूँ स्टार्ट। तो आप सुन पा रहे होंगे, ये बाइक का साउंड है विद एग्जॉस्ट और विदाउट डीबी किलर। तो अब निकलते हैं यहाँ से, एक छोटी सी राइड मारते हैं, फिर चलते हैं घर की तरफ। तो अब चेक कीजिए आपको बाइक का साउंड कैसा आ रहा है। तो ये बाइक का साउंड है विदाउट डीबी किलर। तो मेरे को वैसे ज़्यादा लाउड एग्जॉस्ट नहीं चाहिए था अपनी बाइक के लिए। एक सेकंड, थोड़ा सा ट्रैफिक से आगे निकलता हूँ, फिर बात करते हैं। एग्जॉस्ट में मेरे पास बहुत से ऑप्शन थे, पर मेरे को ज़्यादा लाउड एग्जॉस्ट नहीं चाहिए था बाइक के लिए। नहीं तो मैं शॉर्ट कैन की तरफ जाता, जैसे एससी या ऑस्टिन रेसिंग, उस टाइप के एग्जॉस्ट की तरफ जाता। पर मेरे को जो एग्जॉस्ट चाहिए था वो थोड़ा साउंड करने में अच्छा हो, थोड़ा बेसी हो, और बाइक के साथ थोड़ा अच्छा लगे।
बस ज़्यादा लाउड ना हो, क्योंकि पैरेलल ट्विन की जो साउंड है वो मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा लाउड होने पे वो थोड़ा कान खाने लगती है, उस टाइप का साउंड करने लगता है। तो इसीलिए मेरे को ऐसा एग्जॉस्ट चाहिए था जो थोड़ा बेसी हो, बस ज़्यादा लाउड ना हो, बस मैं उस साउंड को फील कर सकूँ, गाड़ी चलाने में मुझे अच्छा लगे, मुझे लोगों को सुनाने में कोई मतलब नहीं है। तो बाइक का साउंड तो आप सुन ही चुके हैं। बहुत ही जल्दी एक वीडियो बनाएंगे जिसमें एग्जॉस्ट लगाने के बाद बाइक की परफॉर्मेंस में क्या फ़र्क आया है, उसमें बाइक की टॉप स्पीड चेक करेंगे, और अपनी आरएस का भी जो सामान था ऑर्डर कर रखा था वो सारा भी आ चुका है। तो बहुत ही जल्दी आपको काफ़ी प्यारे प्यारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। तो खाली रोड है, थोड़ा सा भगाते हैं बाइक को। तो जैसा अभी तक मुझे लगता है, मतलब बाइक में पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो रही है, गोप्रो थोड़ी दिक्कत कर रहा है, उस वजह से वीडियो बीच बीच में रिकॉर्ड भी नहीं हो। वीडियो को यही एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।